risk cover, weak extension and delivery, social and economic security, absence of non-farm employment opportunity, these are the issues which seem to be the basic reason for looking at the agrarian situation. Central government is drawing up a package for these 30 districts that will address their credit, insurance, irrigation and subsidy income needs through dairy, poultry and horticulture. This package we are going to prepare practically within months' time, and I'll definitely come before House when we'll meet after the agenda, and we'd like to give. The multidiscipline team will be constituted in Ministry of Agriculture to supervise the implementation of this package, and we have decided to concentrate all these 30 districts with a substantial financial and all other support. Yeah, there is a possibility if honorable members give me some more information and where this type of unfortunate cases are there, I have no hesitation to accept and include these districts also. There are certain states, they have taken a lot of actions. Every state has taken certain actions, but recently the government of Maharashtra has taken a number of actions. They have decided the farmers will be required to repay the loan. No, farmers would not be required to be repay loan and interest thereon advance to them by non-licensee money lender. There are a number of non-licensee money lenders. Government of Maharashtra has taken decision that they have advised farmers don't repay. These non-licensee money lender has no right to provide money and to loot the farmers. And this type of decision should be taken by all other states also, and I am going to write to all the honorable chief ministers that they should accept this decision. The outstanding crop loan up to the limit 25,000 will be rescheduled in this district. The rescheduled loans will be bear 9% rate of interest. Now we ourselves have taken decision 7%, so it will come down. In such loan is paid as and when there will be interest concession up to 4%. This is one of the decisions taken by state. And if any farmer is willing to pay during the moratorium period, he will get further interest concession up to 2%, which means he will have paid the interest up to 3% only. The state government has also decided to make all farmers, big or small, eligible for credit limit up to 25,000 from banks through the Kisan credit card at the rate of 9%. Now they are going to reduce another by 2% without any asking collateral security. If such loans are repaid in time, farmers will get interest-free amount of 4%. Then no farmer who has taken loan from the cooperative bank would be required to pay the interest more than the principal. That type of decision they have taken, and plus sizable financial support also they have decided to provide to the farming community. So number of decisions has been taken by Andhra government, Karnataka government, Kerala government and Maharashtra government, and we are quite grateful to all the chief ministers and respective government that they have taken this particular subject very seriously. And I would like to assure them that we will also support to resolve such a serious situation in these particular states. Jahan tak agriculture atmahatya ki case hai, iske saath saath kai sadasyon ne agriculture income tax, agriculture insurance ke bare mein kai sujhav yahan de diye. Aur main dono taraf se dekh raha tha aur sun raha tha ki ek sujhav sabhi sadasyon ne kiya ki jinhone अपने विचार एग्रीकल्चर क्रेडिट इंश्योरेंस के बारे में रखिए. और आज जो इंश्योरेंस की जो हमारी सिस्टम है, इसके माध्यम से हम लोग ब्लॉक पकड़ते हैं, और ब्लॉक में चाहे 100 विलेज हो, 150 विलेज हो, 50 विलेज हो, कई दो गांव में कोई ओले पड़ गए, पूरे स्टेट पूरी ब्लॉक की स्थिति अच्छी हो, अच्छा फसल हो, तो इन दो गाँव में पूरी जो उनका नुकसान हुआ उनको एक नए ढेले की मदद होती नहीं. ये एक समस्या है, इस बारे में कुछ दुरुस्ती करने की आवश्यकता है. और इसलिए आज इसमें हम बदल करना चाहते हैं. आज इंस्टेड ऑफ ब्लॉक वी हैव डिसाइडेड टू टेक अ पंचायत एज अ बेस, एंड पंचायत एज अ बेस, सो दैट विल बी टेकन, एंड दैट टाइप ऑफ कलेक्टिव एक्शन विल बी टेकन, एंड विल टेक एंड विल डेफिनेटली विल स्टार्ट इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दिस मॉडिफाइड एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम इन एज अर्ली एज पॉसिबल. पॉसिबली बिकॉज प्रॉबेबली आई हैव टू गो टू Finance has agreed in principle. No, no, definitely. Yes, sir. Prior to these decisions should be taken prior to Kharif. There are no two opinions about it. Kharif 2006.
और एक बात ऐसी है कि जिस बारे में बाला साहब विखे साहब ने भी बहुत कुछ बात कही, उनको बड़ा एक्सपीरियंस भी है इस बारे में, और वो रिवाइवल ऑफ क्रेडिट क्रेडिट इंस्टीट्यूशन, एक बात है कि देश की कोऑपरेटिव जो टोटल सिस्टम है, मूवमेंट है, इसके ऊपर एक बुरा असर हुआ है। कई गलत कामें वहाँ हो गई, सरकार का इंटरफेरेंस भी बहुत बढ़ गया, सरकार के इंटरफेरेंस, एक राजनीतिक पार्टी आ गई वो बदली, उसका दूसरा सरकार आ गया तो वहाँ की पूरी सब कोऑपरेटिव को डिसॉल्व करते हैं, और डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत इंटरफेयर करता है। कई जगह पर कोऑपरेटिव में काम करने वालों लोगों ने भी गलत काम किया है, मगर एक जो सुझाव उन्होंने दे दिया कि इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल कुछ ना कुछ एक प्रोटेक्शन होने की आवश्यकता है, कि जो इलेक्शन ठीक तरह से हो जाएगी, समय पर हो जाएगी, और मेंबर को ज़्यादा अधिकार रहेगा, गवर्नमेंट मशीनरी का अधिकार कम हो जाएगा, तो इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने का जो प्रपोजल था, इस पर मिनिस्ट्री लेवल पर हमारा काम पूरा हुआ है, और मैं चाहता हूँ कि अगले पार्लियामेंट के सेशन में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करके एक देश के कोऑपरेटिव इंस्टीट्यूशन को अधिकार और उनका प्रोटेक्शन, इनकी इलेक्शन सिस्टम और पूरा अधिकार मेंबर्स को देकर ये कॉन्स्टिट्यूशन, ये कोऑपरेटिव मूवमेंट को मजबूत करने का काम, ये करने के लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देंगे। और साथ दूसरी एक बात ऐसी कि कई कोऑपरेटिव बैंक सेक्शन 11 की नोटिस उनको मिली है, और सेक्शन 11 की नोटिस मिलने के बाद वो डिफॉल्ट हो गई, वो किसानों को उस डिस्ट्रिक्ट में क्रेडिट, एग्रीकल्चर क्रेडिट देने का काम ही कर नहीं सकते। ये समस्या के बारे में पिछले साल बहुत इसमें डिस्कशन हुआ था, और तब फाइनेंस मिनिस्टर ने अपने स्पीच में बतलाया था कि इस बारे में एक एक्सपर्ट की हम कमेटी अपॉइंट किया करते हैं, प्रोफेसर वैद्यनाथन के नेतृत्व पर एक कमेटी अपॉइंट की, इनका रिपोर्ट भी आ गया, और इनके रिपोर्ट के बारे में देश के सभी मुख्यमंत्रियों की एक मीटिंग प्रधानमंत्री के लेवल पर हम लोगों ने बुलाई, और मुझे खुशी है कि इसमें टोटल यूनानिमिटी हो गई, अंडरस्टैंडिंग हो गया, और 16,000 करोड़ की मदद देकर गाँव की जो PSE है, विलेज सोसाइटी जो है, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक है, जिनका डिफॉल्ट है, जिनका लॉसेस है, वो भरने के लिए भारत सरकार के माध्यम से 12,000 करोड़ दिए जाएंगे, 2,000 करोड़ राज्य सरकार ने देना चाहिए, 14,000 करोड़ और 2,000 करोड़ डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव एफएक्स बैंक ने देना चाहिए। इस तरह का एक पैकेज आज तैयार किया, और इस पैकेज का स्वीकार देश के सभी मुख्यमंत्री ने किया है, इसका अमल इसी साल से हम करेंगे, इससे ये डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक, विलेज कोऑपरेटिव सोसाइटी, इनकी हेल्थ इम्प्रूव हो जाएगी, किसानों को पैसे देने का काम इनका ठीक तरह से होगा। मुझे लगता है कि एक आखिरी उनको टॉनिक देने का काम, ऑक्सीजन देने का काम भारत सरकार ने करने की तैयारी दिखी है। ये सब इतना करने के बाद वहाँ काम करने वाले लोगों ने ठीक नहीं काम किया तो इसकी जिम्मेदारी पूरी उनके ऊपर जाएगी, और ठीक काम किया तो जो ऑक्सीजन देने का काम भारत सरकार ने किया, इसका लाभ उस जिले के किसानों को होगा, और इसलिए एक अच्छा काम यहाँ करने की तैयारी हम लोग। मैं आता हूँ इसके ऊपर, तो ये जो मैंने जो आपको जो बतलाया गया कि 12,000 करोड़ की लागत लगाने का काम डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक और गांव की सोसाइटी और स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, उनको मजबूत करने के लिए, जब हमने आत्महत्या के केसेस बारका इससे देखी, तब क्रॉप लोन की समस्या है, इससे भी ज़्यादा टर्म लोन की समस्या, किसी ने कुआं खोदने के लिए पैसे लिए, तो पाइपलाइन लगाने के लिए, इलेक्ट्रिक मोटर लेने के लिए पैसे लिए, और ये काम लैंड डेवलपमेंट बैंक करती थी। आज देश की पूरी लैंड डेवलपमेंट बैंक की मशीनरी आउट ऑफ, ये बिल्कुल ख़त्म हो गई है, वो रिवाइव करने की आवश्यकता है, और इसीलिए जो प्रोफेसर वैद्यनाथन जिनके ऊपर पहली जिम्मेदारी दी थी, उनके ऊपर ये दूसरे भी काम दिया था कि आप लॉन्ग टर्म क्रेडिट देने वाली लैंड डेवलपमेंट बैंक रिवाइव करने का प्रपोजल हमारे पास दीजिए, और मुझे खुशी है कि उनका रिपोर्ट अभी आया है, इसके ऊपर फाइनल डिसीजन हुआ नहीं, मगर मैं विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि क्योंकि ये टर्म लोन की समस्या हम जब तक हल नहीं करते तब तक किसानों की समस्या हल नहीं हो जाएगी, और इसके लिए ये लैंड डेवलपमेंट बैंक वो मजबूत करने की आवश्यकता है, और इस पर पूरी तरह से ध्यान देने का काम हो जाएगा। जहाँ तक सब्सिडी के बारे में कुछ बात कही गई, मैंने कहा कि फर्टिलाइजर के लिए मैं खुद, मेरी पर्सनल अल्टीमेटली कोई गवर्नमेंट की पॉलिसी वो है वो रहेगी, मगर मुझे लगता है कि मैंने कई बार किसानों के साथ बातचीत करने के बाद, किसान कोई सब्सिडी का भूखा नहीं है, उसके ठीक तरह से बीज दीजिए,
पानी का बंदोबस्त करिए, बिजली का बंदोबस्त करिए, जो उपज पैदावारी जो करता है उसको ठीक तरह से प्रोसेस करने का बंदोबस्त करिए, ठीक तरह से मार्केटिंग की व्यवस्था करिए और ठीक तरह से उसको कीमत दीजिए, उनको बाकी कुछ नहीं चाहिए। मगर ये नहीं होता, इसलिए सब्सिडी की एक नौबत आज सामने आती है। आज जो फर्टिलाइजर के लिए नौबत आज जो सब्सिडी देती है, ये तो देने की आवश्यकता है, वो तो चालू रहेगी, मगर इसमें कोई समस्या पैदा हो रही है। आज जो हम सब्सिडी देते हैं और इससे जो खाद किसान इस्तेमाल करते हैं, इसमें एक तरह का इम्बैलेंस यूज खाद का हो रहा है। हम एनपीके के बारे में बोलते हैं कि 4:1, ये एक एनपीए का रेशो होता है 4:1, मगर देश में एनपीए एनपीके आपने ठीक तरह से देखा तो 5.7, 2.2 एंड 1, इस तरह से आज एनपीए का इस्तेमाल किया जाता है। इससे ज़मीन का नुकसान होता है, टेक्सचर खराब होते हैं ज़मीन का, इसमें कुछ ना कुछ दुरुस्त करने की आवश्यकता है। और इसलिए हम सोचते हैं कि इससे आगे हम जो सब्सिडी फर्टिलाइजर को देने का जो सुझाव है, इसमें कोई दुरुस्ती कर सकते हैं का, वो फर्टिलाइजर बैलेंस यूज़ करेंगे उनको ही हम ठीक तरह से सब्सिडी दे सकते हैं का, इस बारे में एक डिटेल स्टडी मिनिस्ट्री के में हो रही है और वो रिपोर्ट होने के बाद हम फर्टिलाइजर मिनिस्ट्री में। बैल खत्म हो रही है, जो खेती यहाँ बैल से की जाती है, ऐसा समय आ गया है जो अपने भाषण में एक बात कही गई कि रेनफेड अथॉरिटी के बारे में, यह बात है कि इरिगेशन प्रोजेक्ट कई जगह पर हो सकते, मगर कई जगह पर इरिगेशन प्रोजेक्ट नहीं हो सकते। जहाँ नहीं हो सकते वहाँ जो कोई बारिश आएगा वो बारिश ठीक तरह से हम रखेंगे, इसका इस्तेमाल ठीक तरह से करेंगे, इसके नाला बंद, पर्कुलेशन टैंक्स और बाकी जो पूरी वाटर शेड डेवलप करने की कंसेप्ट है कि जो गुजरात में कई राज्यों में आज अच्छी तरह से की है और जिसका असर फायदा हो गया ये हम लोग देख रहे, इसी तरह से करने का काम आज देश में कई राज्यों में चालू है। मगर अलग अलग मिनिस्ट्री इसमें काम करती है। आज एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री इसमें वाटर कंजर्वेशन में काम करती है, वाटर शेड डेवलपमेंट की, रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री काम इसमें करती है, एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट मिनिस्ट्री इसमें काम करती है, वाटर रिसोर्सेज मिनिस्ट्री इसमें काम करती है। किसी को पता नहीं कि वहाँ क्या चालू है, इसमें कुछ ना कुछ सुधार करने की आवश्यकता है। और इसलिए प्रधानमंत्री जी ने रेनफेड अथॉरिटी की बात एक लाल किले से बोलते समय जो की थी, इसमें बाकी सभी एक करके इससे एक नई अथॉरिटी करके इस काम को वेटेज देने का काम शुरू करना, इस पर हमारा ध्यान रहेगा। और मैं विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि ये रेनफेड अथॉरिटी हम जल्दी से जल्दी करेंगे और जिसमें ये टोटल वाटर कंजर्वेशन का प्रोग्राम को वेटेज देने का काम पूरे देश में हो जाएगा। एम्प्लॉयमेंट गारंटी की जो बड़ी स्कीम आज देश में शुरू है, इसका भी लाभ ज़्यादा से ज़्यादा वाटर कंजर्वेशन के कार्यक्रम में लगाएंगे कि जिसका फ़ायदा किसानों को और उनकी उत्पादकता बढ़ाने के लिए अच्छी तरह से हो जाएगा। डाइवर्सिफिकेशन के बारे में कई सदस्यों ने खासतौर पर यहाँ बतलाया गया, हरियाणा के सदस्य ने, ये बात सच है कि डाइवर्सिफिकेशन की बात इससे पहले की और इसमें हॉर्टिकल्चर मिशन का सुझाव था और मुझे खुशी है कि सदस्यों ने माननीयों ने इसका स्वागत अच्छी तरह से किया था। आज नेशनल हॉर्टिकल्चर प्रोग्राम पूरे देश में करने का काम आज शुरू हुआ है। नॉर्थ ईस्ट के लिए एक अलग पॉलिसी है, मगर बाकी देश में हिली स्टेट और नॉर्थ ईस्ट छोड़कर बाकी राज्यों में नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन का एक बड़ा प्रोग्राम ले लिया, जिसमें अच्छी तरह 2,300 करोड़ की एक प्रावधान आज की गई है, जिसमें 60% तक सब्सिडी देने का प्रावधान आज इस प्रोग्राम में किया है। जो उड़ीसा के सदस्य आचार्य और बाकी अन्य साथियों ने ये जो यहाँ कहा कि उड़ीसा में कम डिस्ट्रिक्ट दिए हैं, ये बात सच है कि उड़ीसा में पहले 12 डिस्ट्रिक्ट दिए थे, वहाँ के चीफ मिनिस्टर साहब आ गए, उन्होंने 12 की जगह पर 16 डिस्ट्रिक्ट देने की आवश्यकता है ऐसा सुझाव दे दिया, इसका स्वीकार किया गया और वो 16 डिस्ट्रिक्ट वहाँ उनको उनकी स्वीकृति दी गई और 16 डिस्ट्रिक्ट का काम वहाँ करने के लिए उनको पूरी तरह से इजाज़त दी है। मैं उड़ीसा के सदस्यों को इतना विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि उड़ीसा की स्थिति देखने के बाद मुझे लगता है कि उड़ीसा एक ऐसा देश है, राज्य है, कि जो हॉर्टिकल्चर के क्षेत्र में चमत्कार कर सकता, आगे जा सकता है। और वहाँ छोटे किसान बहुत है, एक आर्थिक ताकत कम रहने वाले किसानों की संख्या ज़्यादा है और इसलिए जहाँ तक हम 60% तक सब्सिडी देने की बात करते हैं तब
चाहे बिहार हो, चाहे उड़ीसा हो, चाहे राजस्थान का कई हिस्सा हो, और कई राज्य ऐसे हैं कि जहाँ छोटे किसान और गरीब किसानों की आबादी ज़्यादा है, वहाँ वेस्टेज देने की आवश्यकता है। जम्मू कश्मीर पूरा ही लिया है, तो ऐसे राज्य के लिए वहाँ के चीफ मिनिस्टर साहब के साथ बातचीत करके आज जो 16 डिस्ट्रिक्ट है, इनमें और 4 डिस्ट्रिक्ट ऐड करने का काम किया जाएगा और उनके सलाह से इसमें काम ठीक तरह से हो जाएगा। आज एक साल में जो काम किया, इससे इसी साल 630 करोड़ रुपए राज्यों को दिए गए हैं। दिस विल रिजल्ट इन द एरिया ऑफ एक्सपेंशन 2,40,000 हेक्टर एडिशनल एरिया, और जो पुराने बगीचे हैं इसमें 18,100 हेक्टर इनकी रीजेनरेशन का प्रोग्राम, और इसके साथ साथ 806 नर्सरी सेटअप करने का काम, और साथ साथ 1,791 पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट यूनिट एंड 1,080 मार्केट, ये करने का प्रोग्राम आज इस पर लिया है। ये सभी पैसे राज्य सरकार को देने का काम आज हम लोगों ने इससे पहले पूरा किया है। जहाँ तक उत्पादन बढ़ेगा, ये फल बढ़ेगा, तो इसके साथ साथ इसका ठीक तरह से मार्केट का प्रबंध करने की आवश्यकता है। और आज एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट की जो कोई कानून था, इसके मुताबिक कुछ ना कुछ मर्यादा आ रही है, और इसलिए देश में ये मार्केटिंग लॉ में बदल करने की आवश्यकता, इस पर बहुत चर्चा हो गई। इससे पहले मैंने खुद ही देश के सभी मार्केटिंग मिनिस्टर हैं सभी राज्यों के और कोऑपरेटिव मिनिस्टर, उनकी एक कॉन्फ्रेंस बुलाई, और इसमें यह मार्केटिंग एक्ट में बदलाव करने के बारे में सुझाव सामने रखे गए हैं, उसका स्वीकार सभी ने किया। और मुझे खुशी ये है कि आज 21 स्टेट एंड यूनियन टेरिटरीज, उन्होंने फुल्ली या पार्टली APMC एक्ट में परिवर्तन करने का काम किया है, और जहां काम पूरा हुआ है उन्होंने हमें विश्वास दिलाया है कि अगले 3 महीने में ये काम हम पूरे करेंगे। जिन राज्यों में ये APMC एक्ट में बदलाव करने का काम किया, वहाँ नई मार्केट खोलने के लिए उनको सहयोग देना, ये काम किया जाएगा, और साथ साथ प्राइवेट सेक्टर भी मार्केट वहाँ खोलेंगे तो उनको भी इजाज़त रहेगी। हम इसमें APMC का भी मार्केट रहेगा, प्राइवेट सेक्टर का भी मार्केट रहेगा, जहाँ किसानों को अच्छी कीमत मिलेगी वहाँ वो अपना प्रोड्यूस भेजेगा। वो अधिकार किसानों का चाहिए कि जहाँ कहाँ मेरा माल, मेरी उपज भेजना, और इसके लिए एक तरह की मार्केट में भी कॉम्पिटिशन होने की आवश्यकता है कि जिसका लाभ किसानों को हो जाएगा। ये काम इसमें शुरू किया है, और साथ साथ कई नई मार्केट, टर्मिनल मार्केट 7 जगह पर नई टर्मिनल मार्केट सेटअप करने का काम इसमें हो रहा है, और इसके लिए 150 करोड़ रुपए की एक प्रोविजन आज इस बजट में की गई है। एक्सटेंशन सर्विसेज के बारे में बहुत कुछ बतलाया गया, ये बात सच है कि थोड़ी बहुत इसमें कुछ कमियाँ थी, और इसलिए एक जो पिछले 3-4 सालों से हमने देश के कई सीमित डिस्ट्रिक्ट में एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट एजेंसी नाम की, आत्मा नाम की एक संगठन तैयार करके किसानों के क्लब तैयार किए, और इसके माध्यम से एक एक्सटेंशन सर्विस का काम किया। और मैं बिहार के पटना के नज़दीक डिस्ट्रिक्ट, आपको कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, केसरी जी का गाँव, दानापुर, तो दानापुर क्षेत्र में वहाँ किसानों का क्लब तैयार हुआ। उनके साथ मुझे बातचीत करने का, उनके साथ डिस्कस करने का मौका पिछले साल मिला था, और जिस तरह से इस क्लब ने उसी क्षेत्र में जहाँ लोग कहते हैं कि यहाँ काम नहीं हुआ, वहाँ जिस तरह से काम हुआ, इसका अंदाज़ा मैंने देखा, उनकी स्थिति देखी, तो ये स्कीम बड़ी अच्छी तरह से लोगों ने, किसान स्वीकार करने के मूड में है। ये बात आने के बाद हमने ये तय किया कि देश के आज 252 डिस्ट्रिक्ट में ये एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट एजेंसी की स्कीम हम लगाएंगे, और इसके लिए मान्यता स्वीकृति देने का काम सरकार ने किया है, और इससे एक्सटेंशन सर्विस का काम बड़े पैमाने पर वहाँ शुरू हो जाएगा, ये विश्वास मैं दिलाना चाहता हूँ। जहाँ तक कृषि विज्ञान केंद्र की बात है कि 10th प्लान में 586 डिस्ट्रिक्ट में कृषि विज्ञान केंद्र, इफ द हाउस एग्रीज द टाइम में बी एक्सटेंडेड आफ्टर द पासिंग ऑफ द डिमांड फॉर ग्रांट्स। So out of 586 districts which we are supposed to complete in KVKs in entire country, 500 KVKs are already sanctioned. और इसमें आज की परिस्थिति यानी इसमें काम ठीक तरह से चालू है। पहले बार हमने देश के सभी कृषि विज्ञान केंद्र के जो प्रमुख हैं उनकी एक कॉन्फ्रेंस बुलाई, और कॉन्फ्रेंस बुलाकर उनकी जो कुछ कमियाँ हैं वो जानने के लिए हम लोगों ने कोशिश की थी। यहाँ दूध के बारे में और फिशरी के बारे में
tax on how dooth pe tax hai usko hatna chahiye. दूध पे टैक्स दूध पे कहाँ टैक्स टैक्स तो है इनकम तो नो क्वेश्चन ये कहें कि दूध के क्षेत्र में यह आत्महत्या की केस जब हमने देखी स्टडी किया तो इसमें हमारे सामने एक बात आई है कि जहाँ सूखा है मगर सप्लीमेंट्री इनकम थ्रू डेयरी किसानों को मिलता है वहाँ आत्महत्या की केस नहीं है और इसलिए किसानों को एक एडिशनल इनकम देने के लिए कि दूध का धंधा इसकी बढ़ोतरी करने की आवश्यकता है और आज दो बातें हैं कि हमारे देश में कई ऐसा एक ब्रीड है कि अच्छा ब्रीड है थॉर्पर्कर है या कई ऐसे ब्रीड है जर्सी है तो वो तो हमें अच्छी ब्रीड तो हम लोगों को तो प्रिजर्व करनी पड़ेगी ये देश की है और जेनेटिकली अपग्रेडेशन करने के लिए चाहे लोकल काउ प्लस होल्स्टीन फ्रीजन या जर्सी इस तरह से एक नया ब्रीड तैयार करने का भी कार्यक्रम होकर क्रॉसब्रीड काउ इसका बढ़ोतरी कैसी हो जाएगी इस पर भी हम लोगों ने ध्यान दिया है और मुझे कहने के लिए खुशी है कि आज हिंदुस्तान दुनिया में सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन करने वाला एक नंबर का देश बन गया है और इसलिए इसमें और कोई ज़्यादा काम करने की आवश्यकता है। सर दूसरी बात ऐसी है कि फिशरी इस देश में बड़ा बहुत बड़ा सागरी किनारा है और सागरी किनारा और साथ साथ हमारे पास कई ऐसे इरिगेशन प्रोजेक्ट जहाँ रिजर्वायर्स है इससे हम बड़े पैमाने पर एक काम कर सकते हैं कि एक्वा कल्चर के बारे में आज देश का टोटल जो फिशरी का प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट है वो फिश एक्सपोर्ट 6,647 crore that is the last year's total export. We are expecting there will be some repercussions because of tsunami. But I must say I would like to congratulate all the fishermen community. Irrespective of CCC rest problem, there is no repercussions or there is no impact of tsunami and we could achieve whatever our normal export. But we don't want to stay there. We don't want to stop there. We'd like to expand this program because this is additional food also and plus this fishery whether aquaculture, marine or any other that will give definitely additional income to the number of districts and that's why we have decided firstly in budget we have provided fishery ke liye 777 crores amount has been provided and house might be aware ki that day finance minister gave a speech in his speech he has announced National Fishery Development Board, for that we have provided 151 crore as initially provision. इस देश में दूध का जो धंधा बढ़ गया that is because of operation flood in milk. And we have set up, Lal Bahadur Shastri has set up in those days, National Dairy Development Board, NDDB. And because of NDDB, lot of improvement we have seen today in the country in the area of the milk. Exactly on similar pattern, Government has decided to set up a National Fishery Development Board. There was a lot of requests. There was a request from where should be the headquarters. There was a request from West Bengal Corporation. Allow me to speak. There was a request from Honorable Chief Minister of Orissa. There was a request from Honorable Chief Minister of Maharashtra. There is a request. There was a request from Honorable vocal member of Parliament from Andhra, along with their Chief Minister. We have Orissa. Yes. We have applied. We have applied our mind. Tomorrow is holiday. We have seen Indian Council for Agriculture Research has set up one of the research excellent organization which is working in the area of fishery in near Bhubaneswar. So one project is already set up there. In Bombay, ICR has set up one project. In West Bengal, there is also ICR has set up one project. So these states are already supported by Government of India. Andhra is a state where substantial feed production is there, aquaculture has been improved,
And the contribution of the Andhra in the area of the export in fish sector is the highest in the country. And that's why I am happy to announce the headquarters will be in Andhra. Yes. And, but we will not neglect any state. All the states will be looked by the headquarters which will be set up in Andhra. The poultry is also one of the very important line for us, and in fact for poultry unfortunately we have seen and we are reading for last few days there is a problem of avian influenza in the place called Nawapur and Uchhal. Uchhal is in the district Surat, Gujarat, and Nawapur is the border from Uchhal about 4 kilometers away in district Nandurbar of the Maharashtra. When we got that information we got on 18th of February, and immediately effective operations were carried out. All poultry within the radius of 10 kilometers from infected area were culled. 4,08,000 poultry were culled. That is the 3,18,000 birds in 52 farms in Maharashtra and 90,000 farms birds in 5 farms in Gujarat, and plus 14.78 lakh eggs they were also destroyed. Compensation of 1.34 crore rupees was paid to the farmer for that skull bird. Huge quantity of feed which is stocked in this farm, that is about 8,500 from the feed, yes, has to be destroyed as an effective control for measure. The state government's request to compensate the farm owner by sharing the cost between central and state government is under active consideration. Whatever the actions which we are supposed to take, we have taken. Unfortunately, media has created a havoc in this country. This particular problem was restricted area. It's a country like India, such a huge country. I can understand if there is a problem in Italy, that is a small country. In France, that is a small country. But Italy or France, if that problem is there, entire Europe is not, or Western Europe is not affected because of this. But here, country like India, such a huge country, the particular problem was restricted to 10 to 15 kilometer area of Gujarat and Maharashtra. But we have seen in the media such a type of news, suddenly the entire industry has been facing very serious problem. Practically, the industry is losing about 200 crores a day, and that type of losses are there. This is the industry which the turnover is somewhat near to 20,000 crores, which is providing substantial job to the number of people in the rural India. There is a growth by 17% every year, and that's why poultry is a very important line which is supporting agriculture in this country. And that is the reason we would like to appeal to the people of India, our own countrymen, they should not worry about that. Whatever our normal practices of cooking, if we are going to honor this normal practice of cooking, there will not be any problem. There is not a single case of the human being who was affected because of this influenza. We had taken number of cases. Now there was a request from many states that we should do some measures, relief measures for the poultry farmers. Industry has requested Government of India to provide relief in form of moratorium of 1 year on the repayment of existing term loans and interest due, reschedulement of the term loans, conversion of the working capital loans into term loans, replacement of the working capital. The Government of India, in consultation of Reserve Bank of India, NABARD and Commercial Bank, will work out a scheme under which relief could be granted to the poultry industry, that includes hatchery also, in the matter of reschedulement of the loan, replacement of the working capital. It will also ensure that they do not suffer from lack of liquidity to rehabilitate their own business. And this particular decision will be executed as early as possible.
No, no, no. Okay. Yes, excessively cover all points. Don't cover and then don't drive us. No, no, no. Yes, sir. No, sir. The farming minister, sir. He's submitting throughout the country, sir. He has excessively covered all points and satisfactorily doing, sir, his business. Why do you intervene? Okay, yes. And catch was previously farming industry. Change it to industry, 18 JJ withdrawn. Now it is totally evicted, sir. Yes, to understand. And hearing, you have nothing will go on record. Honorable Minister can see, complete his reply. This particular subject was there. Issue was there near only that Nawapuri and others. Nearby, we got some disturbing information. There are four tehsil, that is, there is a village called Hated, village at the Chopra Taluka, Maharashtra, Sauda village, Raver Taluka, Salve village, Dharangav Taluka, and Marud village, Yaul Taluka. These four villages are in district called Jalgaon. We have